दाल चावल और फर्क क्या बनी लाल मिर्च बस भी हो गए कौन जी भाई साठ हल्दी थोड़ी जी भी काफी है भाई सटो हल्की जी भी ना ना पीला थी ना हल्दी रे इन्फेक्शन सही पई मतलब अपनी दिल तकलीफ होनी धनिया साठ अगर मैं थोड़ा बिया साठ नहीं कहता बस थोड़ा बिया सटो मराना तो चांदा क्या है बेटी ये दवाई ना ज्यादा सटो सटो ये भी सटो डाले भाई अच्छा ओ भाई चेक पूरा कुटी हुई काली मिर्च दियो है नमक हस्बे सटो ज्यादा नहीं सटो थोड़ा और मसाला मैं उधर एक अच्छा पीटे हाली एक बार है काटने हर जगह बैठ भाई एक तरह मैं तो वही पैदा पैदा पा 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 ठीक है सर ठीक है नून मिर्च हार के पा दई बा देख लेकिन ठीक है थोड़ी भी पा ना ना इधर थोड़ी वो हां क्या कम हां छोड़ 19 ठीक है बता 19 मिल गए बस बस चार बराबर तो इतना खा दो ही नहीं तीखा ना थी होने साला नहीं तीखा फिक्का है सादे खांदा हां तीखा गया है बेट निशान वाला उसका के गाय कई दवा डाल वो तो सारे से यार गाल है रेसिपी में हम गोश्त डालते हुए क्या मनता हूं तो सारे तो दिया नहीं शिकार किया नहीं शिकार करना और बदले पासे ये सारे गंड बादे में सर सारे उठे शिकार हां अच्छा इन्हें विचो गरम मसाला से पिया रहा है ना हां